तो दोस्तों फाइनली पहुंच चुके हैं हम यहाँ चुकुम विलेज की ओर। ये देखिए सामने की साइड है सारा चुकुम विलेज। ये देखिए सारा चुकुम गांव है और यहाँ कई बार टाइगर अटैक भी हो चुके हैं। जो कुछ लोग गांव वाले सुबह फ्रेश होने जाते हैं जंगलों में, तो वहीं पहाड़ की ओर से टाइगर आया और उसे खींच के ले गया अंदर घने जंगल में। ये देखिए सारा डेंस फॉरेस्ट है। पीछे की साइड ये जो पहाड़ियाँ दिखाई दे रही हैं इन पे अक्सर टाइगर लेपर्ड की ज़बरदस्त मूवमेंट बनी रहती है। देखिए